हूँट का एक जंगल में हूँट नाम का एक उल्लू रहता था। हूँट बहुत शांत और बुद्धिमान था। चिकी का परिचय। हूँट का एक दोस्त था, चिकी नाम का एक तोता। चिकी बहुत चंचल और मजाकिया था। साहसिक यात्रा की शुरुआत से एक दिन हूँट ने चिकी से कहा, आओ हम साथ में एक साहसिक यात्रा पर चलें। चिक्की की आंखें उत्साह से चमक उठीं। जंगल की उन्होंने जंगल के एक नए हिस्से का अन्वेषण करने का फैसला किया। उन्होंने रंगीन फूल, मीठे फल और कई पक्षियों को देखा। नदी का सामना। जब वे वापस जा रहे थे तो उन्हें एक नदी मिली। चिकी चिंतित दिखा और कहा, हूँट, मैं तैरना नहीं जानता। हूँट का समाधान। हूँट ने मुस्कुराते हुए कहा, चिंता मत करो, मैं तुम्हें अपनी पीठ पर बैठाऊंगा और हम साथ में नदी पार करेंगे। नदी पार करना। हूँट ने चिकी को सावधानी से उठाया और नदी पार करना शुरू किया। चिकी ने कसकर पकड़ रखा था, हूँट के साथ सुरक्षित महसूस कर रहा था। आभार। नदी पार करने के बाद चिकी ने हूँट को धन्यवाद दिया और कहा, तुम एक सच्चे मित्र हो, हूँट। मित्रता मजबूत होना। उनकी मित्रता और मजबूत हुई जब वे साथ में अपनी यात्रा जारी रखे। वे हंसे और बहुत मजे किए। सुखद अंत। उस दिन से हूँट और चिकी अविभाज्य मित्र बन गए, हमेशा अपनी अगली साहसिक यात्रा के लिए तैयार